गुड मॉर्निंग गाइस। सैटरडे वापस एक नया राइड, नया दिन। राइडर्स सेम है। मैं और शिनोज राइड कर रहे हैं आज दमन। 1-1.5 महीने पहले करने वाले थे बट हुआ नहीं, सो सोचा कि चलो आज कर लेते हैं। मौसम काफ़ी अच्छा हो गया, अभी बारिश बंद हो चुका है। होपफुली दमन में भी मौसम काफ़ी अच्छा रहेगा। सो मिलते हैं आप लोगों को रोड पे। एंड यस, हैप्पी नवरात्रि टू ऑल ऑफ यू। हेलमेट का जो वाइजर है पूरा भीग चुका है। कैमरा के लेंस में भी पानी है। लकीली मैंने वाटरप्रूफ केस लगाया हुआ है, वरना पूरा भीग जाता। Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. हम लोग चारोटी टोल के बाद चाय पीने रुके थे एंड राइड मस्त था यार। सुबह जब निकले हम लोगों को ट्रैफिक बिल्कुल नहीं मिला और ऑलमोस्ट हम लोगों ने 80-90 किलोमीटर्स 1 घंटा 10 मिनट या 15 मिनट में कवर किया। फिर सोचे चलो चाय पीने रुकते, और बीच में ना मौसम इतना चेंज हो गया था ना, और इतना डेंस फॉग था या स्मॉग था। पूरे हम वाइज़र, हेलमेट का, कैमरा का लेंस और अपने नी गार्ड्स सब कुछ एकदम भीग गए थे। जैकेट भी भीग गया था, बट मस्त था। थोड़ा विजिबिलिटी का इशू था बट मज़ा आया। और सुबह थोड़ा हाईवे पे लाइट्स भी थे सामने से ट्रक्स के, तो थोड़ा तकलीफ़ हो रहा था, बट आई थिंक वी डिड द राइट थिंग बाय लीविंग अर्ली, जिसके चलते मस्त था। मतलब धूप निकलने के पहले हम लोगों ने ऑलमोस्ट अपना 50 to 60% डिस्टेंस कवर कर लिया। Close till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my दमन पहुंच गए हम लोग। टाइम इज़ 8:20। 5:15 हम लोग स्टार्ट किए थे थाने से, एंड वी रीच्ड हियर एट से अबाउट 3 hours, जिसमें से हम लोग बीच में चाय पीने रुके थे, तो वहाँ 20 से 25 मिनट रुके थे। और फिर दमन के एंट्रेंस पे भी वी स्टॉप्ड, थोड़े पिक्चर्स वगैरह निकाले वहाँ पे बाइक के साथ। नानी दमन में है, जो थोड़ा है डिस्टेंस फ्रॉम द यूजुअल ओल्ड दमन। दिस इज़ एक्चुअली अ मच बेटर प्लेस, सो वी थॉट कि हम लोग यहाँ आते हैं। और अब यहाँ से हम जाएंगे थोड़ा आगे, ब्रेकफास्ट करने का कोई जगह ढूंढेंगे। मज़ा आया राइड करने में, बहुत मज़ा आया। रोड था रोड बहुत सही था, और ऐसा लग रहा है कि हम लोग जस्ट घर से निकले और तुरंत यहाँ पहुँच गए, क्योंकि थकावट बिल्कुल भी नहीं हुआ है। बिल्कुल ट्रैफिक नहीं मिला। हाँ, ट्रैफिक भी नहीं मिला, घोड़बंदर भी ट्रैफिक नहीं मिला, एंड मतलब परफेक्ट टाइमिंग था। एंड ऐसा लगा था कि यूजुअली हम लोग डेस्टिनेशन पे पहुँचते ना थोड़ा ऐसा टायर्ड हो जाते, बट इस बार ना थोड़ा भी नहीं लगा कि हम लोग 2-3 घंटे से राइड कर रहे हैं और यहाँ आए। एक्चुअली हम लोग आराम से भी राइड करके वापस भी जा सकते हैं। हम लोग और 500 किलोमीटर मार सकते हैं, और 500 मार सकते हैं। तो हाँ, तो इस बात पे मुझे याद आया, ये हम लोग ने एक्चुअली ट्रायल कर रहे हैं कि हम लोग कितना किलोमीटर बिना रुके चला सकते हैं, क्योंकि बहुत जल्दी एक बड़ा राइड होने वाला है।
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on. We are at Moti Daman now, the old Daman, and that's the Jampur beach behind. यहाँ पे एक्चुअली कुछ काम चल रहा है जो आपने अभी व्हेन वी वर राइडिंग टू दिस प्लेस देखा रहेगा राइट साइड में रोड के. तो एक्चुअली वो दे आर बिल्डिंग अ वॉकिंग पाथ जो आई थिंक जॉगर्स एंड वॉकर्स के लिए मस्त होगा. द बीच इज़ वेरी क्लीन एंड बहुत ही आइसोलेटेड है ये जगह. अगर आपको मैं बीच के ऑपोजिट साइड दिखाऊं तो कुछ भी नहीं है. इस पूरे स्ट्रेच में इट्स लाइक काइंड ऑफ अ फॉरेस्ट और पूरे पेड़ है. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. आई लव दमन. यस, ये मेरे पीछे जो है ये दमन का फोर्ट है और जो हम अभी जाएंगे. सो हम लोग जमपुर बीच से निकले और वी केम टू आई लव दमन जो साइन बोर्ड है वहाँ पे. काला की नहीं फ़ोटो, फोटोग्राफी के लिए मस्त जगह. मस्त जगह है ना. बोट्स के साथ बहुत अच्छा दिख रहा है. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. On we'll go. सो अभी हम पहुँचे हैं लाइट हाउस में. ये रहा पुराना लाइट हाउस जो अभी फंक्शनल नहीं है और उसके पीछे जो दिख रहा है वो नया लाइट हाउस है विच इज़ फंक्शनल. वहाँ पे जाना अलाउड नहीं है ड्यू टू सिक्योरिटी रीजंस. एंड मैं आपको यहाँ से व्यू दिखाता हूँ. पूरा बीच है पीछे एंड ये लाइट हाउस यहाँ पे और ये फोर्ट है. फोर्ट पे अभी हम लोग फोर्ट से व्यू ले रहे पीछे सी का. मैंने अपना ड्रोन नहीं लाया. अगर ड्रोन लाया होता तो यहाँ से उड़ा सकते थे ड्रोन, बट
अभी थोड़ा टाइम है ड्रोन उड़ाने में, थोड़ा मुझे प्रैक्टिस करना पड़ेगा. आई डोंट वांट टू लूज माय ड्रोन अगेन. तो हम निकलेंगे लाइट हाउस और फोर्ट से. बहुत प्यास लग रहा है. इट्स बिकम प्रीटी ह्यूमिड. थोड़ा धूप भी हो गया. सो यहाँ से निकलेंगे, कुछ ठंडा वगैरह कुछ पियेंगे बाहर, एंड देन वी विल स्टार्ट आवर राइड बैक. तो यहाँ ले लेंगे पेट्रोल. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. फाइनली आई रीच्ड होम एट 3 और फिर खाना खाया, नहाया और सो गया. अभी उठा हूँ 8 बज गया. सो होप करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा. और अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हो और वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ हिट द सब्सक्राइब बटन एंड नोटिफिकेशन बेल आइकन भी हिट कर देना, सो दैट आगे के हर वीडियोज़ आपको मिलते रहेंगे. और प्लीज़ share the video with family and friends, and also please do write in your comments. And if you are not following us on the Instagram, please do follow us for any live updates on the rides. और वो Instagram ID अभी नीचे स्क्रीन पे आ रहा होगा. So take care, have fun, see you on my next vlog.